एक दिन जंगल में बंदर, हाथी और कछुआ पिकनिक मनाने निकले। बंदर पेड़ पर चढ़कर केले तोड़ रहा था, हाथी नदी से पानी भर रहा था और कछुआ धीरे धीरे टहल रहा था। अचानक बंदर का पैर फिसल गया और वो सीधे हाथी की पीठ पर गिर पड़ा। हाथी घबरा गया और जोर से चिल्लाया, अरे, आसमान से बंदर बरस रहा है। ये देखकर कछुआ हंसने लगा। हंसते हंसते वो उल्टा ही गिर गया। बंदर बोला, देखो मैं उड़ सकता हूँ। हाथी बोला, अगर तुम उड़ सकते हो तो मुझे भी उड़ना सिखाओ। तीनों इतना हंसे कि पूरी पिकनिक हंसी मजाक में ही खत्म हो गई। उस दिन जंगल में सब जानवर बोले, दोस्ती और हंसी सबसे मजेदार चीज है।